हेलो मिस अनुपमा, प्लीज पिक अप द कॉल। अनुपमा जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। मिस अनुपमा, आप जल्दी से अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। आपके चाहने वाला का कॉल आया है अनुपमा जी। आप किस काम में व्यस्त हैं? कृपया एक नज़र अपना फोन पर दीजिए। कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं अनुपमा जी। हेलो मिस अनुपमा, प्लीज पिक अप द कॉल। आप जहाँ भी हैं कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। प्लीज पिक अप द कॉल अनुपमा जी।